great. So I'm back with another video in Mashu Vlogs. So when I started the YouTube channel, मैंने सोचा था कि मैं daily vlogs करूँगी, routine vlogs, everyday routine show करूँगी. But somehow I was a bit shy. You serious? और मुझे लगा कि मेरे को थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनानी चाहिए स्टार्टिंग में, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है वो मैं लोगों को दे सकती हूँ, तो वाई नॉट. बट अभी बिकॉज 10-11 वीडियोस आ चुकी हैं बाहर, सो आई थॉट आई मेक अ लिटिल वीकेंड ब्लॉग. सो आज है फ्राइडे, वीकेंड यूएई में. तो हम लोग आए हैं जेट स्की करने, जिसका एक्सपीरियंस अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगी. जो आशीष ने करी है, एक्चुअली मैंने नहीं करी है. बट हम लोग बीच पर हैं और मुझे लगा कोविड की वजह से थोड़े से लोग कम होंगे, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है. यहाँ पर बहुत सारे लोग आए हुए हैं, बिकॉज द गुड थिंग इज़ यूएई ने ट्रैवल बैन हटा दिया है. सो आप आसपास देख सकते हैं कितने सारे लोग हैं. एक्चुअली यहाँ पर थोड़े से कम है, फैमिलीज़ हैं यहाँ पर ज़्यादा, बट ऑन दी अदर साइड देयर आर सो मेनी पीपल. और वीडियो कंटिन्यू करने से पहले ये था जेट स्की का एक्सपीरियंस. Well, we both wanted to do it, but I was a little scared because वहाँ पे बहुत सारे लोग थे, तो इसलिए सिर्फ आशीष ने किया, मैंने नहीं किया. But it was really nice. And they charged us only 100 dirhams for 40 minutes. जिसमें एक्चुअली कोई ट्रेनिंग नहीं दी थी, but थोड़ा सा इंस्ट्रक्शंस बताए थे, and that's it. अल-ममज़ार बीच पर, जो शारजाह और दुबई को कनेक्ट करता है. जैसे कि आप देख सकते हैं इधर ये सारा शारजाह है. लुक एट द व्यू. इट्स अमेजिंग. और आपके राइट में सारे फूड ट्रक्स हैं. ज़्यादा लोग हैं इसका मतलब ये नहीं है कि प्रोटोकॉल्स फॉलो नहीं हो रहे. हर कोई सेफ्टी मेजर्स ले रहा है और सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहा है. तो अगर आप यहाँ पर आते भी हैं तो कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है. ऑफकोर्स आप वीकेंड पे यहाँ पर आ सकते हैं अपनी फैमिली के साथ. तो अगर आपको डिनर के लिए भी आना है, यहाँ पर पैटियो बनाया हुआ है इन्होंने. आप लोग यहाँ पर आ सकते हो, रात को अपना खाना साथ में ला सकते हो, फैमिलीज आ सकते हैं, साथ में डिनर कर सकते हैं. इट्स रियली नाइस. द एटमॉस्फेयर इज़ रियली नाइस. और अभी वेदर भी बहुत अच्छा हो गया यूएई में. तो अगर आप लोग शाम के टाइम यहाँ पर आते हैं, दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट प्लेसेस टू विजिट इन शारजाह फैमिली के साथ. ओके, सो मैं प्लान करके आई थी कि मैं स्विमिंग करूँगी बीच पे, बट बिकॉज जेट स्की में थोड़ा सा टाइम लग गया और अंधेरा हो गया, तो हम लोगों ने वो प्लान ड्रॉप कर दिया. आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल, एंड आई विल सी यू ऑन द नेक्स्ट वीकेंड. बाय.